ट्रेन को चलाने में स्टेशन मास्टर का क्या रोल होता है, चलिए इसके बारे में आपको हम बताते हैं। एक स्टेशन पर आने वाले और वहाँ से गुजरने वाले सभी ट्रेनों का इन्फॉर्मेशन स्टेशन मास्टर का अहम भूमिका होता है। स्टेशन मास्टर को अपनी ड्यूटी के दौरान एक एक गतिविधियों पर कड़ी नजर रखनी पड़ती है। स्टेशन मास्टर की एक छोटी सी चूक से बड़ा हादसा का कारण भी हो सकता है। एक रेलवे स्टेशन पर काम करने वाले सभी कर्मचारी से जुड़ी जिम्मेदारी रेलवे मास्टर की होती है। रेलवे स्टेशन पर आने वाले सभी यात्री की सुरक्षा और सुविधाओं की जिम्मेदारी रेलवे मास्टर ही करती है। स्टेशन मास्टर की सैलरी की बात करें तो स्टेशन और शहर पर निर्भर करता है। यदि किसी स्टेशन मास्टर की पोस्टिंग हावड़ा, दिल्ली, मुंबई जैसे बड़े स्टेशन पर है तो उनकी सैलरी ज्यादा होती है और हमारे भारतीय स्टेशन मास्टर के लिए 1 लाख तो बनता है।